बहुत से लोग रात सोते वक्त अपने दांतों को पीसते या कचकचाते हैं। इसकी एक बड़ी वजह ज़हनी दबाव भी हो सकती है। दांतों को पीसने या कचकचाने को हम ब्रक्सिज्म कहते हैं। अगर आपको भी ऐसी कोई आदत है तो आज ही अपने डेंटिस्ट को विजिट करके अपने दांतों के लिए डेंटल गार्ड बनवा लें, ताकि विद द पैसेज ऑफ टाइम आपके दांत कमजोर ना हो। और ज़हनी दबाव को कम करने के लिए आप जिम या रिलैक्सेशन थेरेपी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने डेंटिस्ट को बाकायदगी से विजिट करें। ब्रक्सिज्म एक आम मसला है, लेकिन मुनासिब इलाज और एहतियाती तदाबीर से इस पर काबू पाया जा सकता है। For more instant solution, don't forget to follow my page and book your appointment now.